लॉजिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ अ पेज, ओके। और डॉम का यूज करके हम क्या कर सकते हैं, वी कैन डू अ मैनिपुलेशन, हम पेजेस में मैनिपुलेशन कर सकते हैं। मैनिपुलेशन को सिंपल भाषा में क्या कहेंगे हम, यस, मैनिपुलेशन को सिंपल भाषा में क्या कहेंगे, चेंजेस, राइट, वी कैन डू द चेंजेस, राइट, हम उसमें चेंजेस कर सकते हैं, वी कैन डू द चेंजेस ओवर देयर। So now tell me guys, what is a virtual DOM and what is the difference between virtual DOM and real DOM? Kya hota hai virtual DOM aur real DOM aur virtual DOM mein kya difference? Real DOM is a structured representation, and a virtual DOM is used to represent the memory. Represented? No. So basically, a virtual DOM is a logical representation of React application. Everything is handled in the virtual DOM by for the React operation. So like event handling, data manipulation, everything. Okay, real DOM is not used for any kind of operations in React. So that is actually a virtual DOM. Now tell me, why we need a state in React? Yes, state ki zarurat kyun hoti hai React mein? Yes, to make changes within the component and to update or do changes ke baje aap ye bol sakte hain to handle a data, okay. So what is the definition of mutation? What is the mutation? Mutation ki meaning kya hoti hai? Mutate matlab kya? Yes. If I say that variable is muted variable, इसका मतलब क्या होगा? Muted का मतलब क्या है? Change. Exactly. You can change it. Like const is immutable, right? In nature. Let is mutable in nature. So mute का मतलब क्या है? Sorry. Muted का मतलब क्या है? आप उसमें चेंजेस कर सकते हैं। सो नाउ व्हाट इज द रोल ऑफ प्रॉप्स? प्रॉप्स का रोल क्या होता है? टू परफॉर्म सम एक्शन फ्रॉम वन फाइल। ऐसा तो आप कभी मत बोलिए। To pass the data from one component to other. Other को. Exactly. This is a true statement. To pass the data from one component to another component. To pass the data from one component to another component. Now anyone can tell me what is use of JSX and what is long form it? JSX is the JavaScript XML which has the functionality like HTML in the JavaScript. Yeah. So for React.js, what is the rule? What are the rules for using JSX? React.js mein JSX ke rules kya hote hain? It must have only one parent. Yeah. Exactly. And to print the data, we use the JSX expressions. Print the data, we use JSX expressions. Yes.
And in JSX, we use the class attributes. Class attributes are used as class name. In JSX, class attributes are used class name. Exactly. Right. Correct. Any extra, any more? For the for, we use HTML for. Yes. For we use HTML for. For one class, we use HTML for class, we use class name. Yeah, that is been told. Wo unhone bata diya tha. One more is that. For the loop, we use the map method. While using the loops in JSX, we use the map method. Yes. Exactly. We use a map method, right? A map method ka use karte. That is true. So that is something which is a bit important. Aur ek sabse important cheez kya hai? What is one more important thing? Jab bhi hum JSX ko use karte hain, har element JSX ka close hona chahiye. Okay, that must be get closed. Wo compulsory hota. अगर एलिमेंट आपने वो स्टार्ट कर दिया तो उसे क्लोज करना कंपलसरी. Okay, so now let's move towards the next part. So now let's move towards the next part. Tell me, can we change the props in the child component? Child component mein directly prop change kar sakte hain? No, sir. Nahin. Because props are immutable in nature. Immutable. Fine. So ye sari cheeze humne ab tak dekhi thi, right? And we have just started with our primary part. So now we will move towards the next thing, and that is going to be meri screen dikh rahi hai sabko? Yes sir. Dikh rahi na? Okay, yeah. That's perfect. Yes, so now next part or the next point which we are going to do forward, that is aapka bootstrap ho hai sab logon ka? Have you completed with the bootstrap? Yes sir. So our next part will be, we will integrate bootstrap and font awesome in our application. Okay, so for that, first of all, I will just go to the Google Chrome. Google Chrome pe main yahan pe Chrome pe main yahan pe just type karunga Bootstrap. That is the latest version of Bootstrap 5.3. And we will just have it to download. Now, to work with the Bootstrap, we have two parts. We have two types. हमारे पास Bootstrap को use करने के दो अलग अलग तरीके होते हैं.
एक तरीका होता है आप डायरेक्टली बूटस्ट्रैप की ओरिजिनल लाइब्रेरी यूज करें, या फिर सेकंड तरीका होता है आप रिएक्ट बूटस्ट्रैप यूज करें। अभी रिएक्ट बूटस्ट्रैप कभी कभी अपडेटेड नहीं रहता है, एंड टू लर्न द रिएक्ट बूटस्ट्रैप यू नीड टू लर्न एवरीथिंग। आई विल सजेस्ट यू टू यूज द कोर बूटस्ट्रैप, ये लाइब्रेरी। यू कैन जस्ट सिंपली कॉपी इट दिस CDN, और कॉपी करने के बाद आपके index.js में index.html में जाके जहां पे React title, मतलब जहां पे title लिखा है उसके नीचे ये paste कर दीजिए। In this way you have integrated a bootstrap in the React application. Okay? Second thing, we need to integrate the font awesome also. Font awesome किसने किसने use किया है? सबने use किया font awesome? Yes sir. Yes sir. So just I will search for CDNJS. And just I will search for font awesome. So यहाँ पे version 6.4 लिखा है, मैं उसको select करूंगा, लेकिन हम जो वर्जन यूज करेंगे वो एक फ्री वर्जन रहेगा, दैट इज 4.7, दैट इज 4.7.0 4.0.7। एंड नाउ लेट्स कॉपी दिस कोड। ओके, मैं ये सीएसएस के कोड को कॉपी कर लूंगा, एंड नाउ आई विल जस्ट पेस्ट दैट ओवर इसके पीछे, दैट्स इट। So in this way we have integrated font awesome also. अभी क्वेश्चन ये आता है कि ये चेक कैसे किया जाए कि सच में हमने इंटीग्रेटेड किया है। उसके पहले मैं क्या करूंगा, जस्ट आई विल क्लोज दिस प्रोजेक्ट अदर इन माय VS कोड, एंड अगेन आई विल स्टार्ट द VS कोड। इससे क्या होता है, मेरे पास एक लाइब्रेरी वो ऑटोमेटिकली CSS को कलेक्ट कर ले, आई जस्ट वॉन्ट दैट ओनली कि वो CSS को कलेक्ट कर। So see, it says that looking for CSS class. It's actually it will be. Okay. I think so, it have not collected it. I don't know why this is so. Let me check it one more time. If it is not collecting, then also it's okay. Yeah, the extension is the icon is change. Okay, looking for classes. उसका extension चाहिए, उसका logo change हो गया। हाँ, अभी आ गया। Okay, this was the thing. Okay, fine. That's we are going to see the next. अरे यहाँ पे हम क्या करेंगे? हाँ, we will just test it first. Okay, पहले तो test करेंगे कि project ठीक से run हो रहा है नहीं। And now we will create application that is a to-do counters. Okay, so yahan pe hame ek just I will create one folder. So just I will say to-do app. Okay, so main to-do folder create karunga. To-do mein main ek file create karunga. First will be to-do input .js. And the next will be just I'll create one more file, that is a to-do list .js. To-do list .js.
Now the next thing is, guys, the next one part is, the next thing is, just we'll create a components. So let's create first component. So I'll just say const to do input. Okay, and just I will say return JSX. तो यहाँ पे मैं लैंग्वेज के सपोर्ट को चेंज कर देता हूँ एंड द लैंग्वेज सपोर्ट विल बी जावास्क्रिप्ट रिएक्ट दैट इज JSX. तो ये मेरे पूरे प्रोजेक्ट में चेंज हो जाएगी. सो नाउ आई विल जस्ट से एक्सपोर्ट डिफॉल्ट टू डू इनपुट एंड जस्ट आई विल से टू डू इनपुट ओवर. दिस विल बी लिस्ट. ओके okay. और ये दोनों में app dot js में कॉल करूंगा. तो जस्ट विल कॉल इट लाइक दिस. एंड जस्ट विल कॉल इट लाइक दिस एंड सिंपली आई विल स्टार्ट माय प्रोजेक्ट. सो लेट्स स्टार्ट दिस प्रोजेक्ट. सो आई विल जस्ट से cmd npm. So we'll just wait for a minute so that it will be started. So I hope so. Yeah, it's clear. Yes, everyone is clear. Clear. Yes, sir. Okay, that's. Yeah, that's perfect. So now you will simply see we have a to-do input and to-do. Okay. अभी हमें ये check करना है कि like bootstrap is working or not. Actually it is working, but हम पहले तो check करेंगे. तो यहाँ पे मैं browser में जाऊँगा and just I will search for forms in bootstrap. तो फॉर्म के अंदर हम इनपुट ग्रुप वाला एक फॉर्म लेंगे. तो व्हाट आई विल डू, आई विल जस्ट कॉपी दिस कोड. ओके एंड लेट्स पेस्ट दैट कोड इन द इनपुट. अभी देखिए ये कोड बहुत बड़ा है. इट्स एक्चुअली वेरी ह्यूज. वी हैव कपल ऑफ एरर्स और हमें एक ही इनपुट चाहिए. सो आई विल जस्ट रिमूव द रेस्ट इनपुट्स बिकॉज़ मुझे तो एक ही चाहिए. And ये जो पर्टिकुलर इनपुट है ये क्लोज नहीं है. That's why we are getting that error. तो आप देख सकते कि ये इनपुट यहाँ पे वर्क हो रहा है. It's working. तो ये जो स्पैन है इसे मैं लेफ्ट साइड पे लेके आऊंगा.
मतलब नीचे राइट साइड ओके एंड इंस्टेड ऑफ सेइंग स्पैन आई विल जस्ट से Yeah, so here we will just change that logic. Just hold for a minute. So here, क्या करेंगे? We will just use, I will just make it like a button. यहाँ पे मैं btn dash btn success use कर. btn success. And then I will save this one. तो ये button जैसा थोड़ा सा effect आएगा इसको. So it's work like a button. और ये जो पर्टिकुलर सेव है इसको हम फॉन्ट ऑसम पे यूज करेंगे. सो जस्ट आई विल से स्पैन व्हिच विल हैव अ क्लास दैट इज एफए और हम एफए डैश सेव यूज करेंगे. तो सी इट विल वर्क. देखिए सेव यहाँ पे आइकॉन आ रहा है बट हमें एक रूल पता है. द रूल इज दैट कि क्लास को क्लास नेम से चेंज करना पड़ता है. So just I will find all the class equals to and I will just say class name equals to. So just I will change it over here and now I will just say save. So हमारे जो errors है console में वो errors है वो तो निकल जाएंगे. We don't have any problem. But ये input मुझे इतना बड़ा नहीं चाहिए. I don't want it very huge. So what I will do, I will create one section saying there will be a row. This section will have a column. That is one more section with a call of 6 and margin auto. Aur ye jo hai, ise hum yahan pe bind kar. And you will see it will be actually in the center. See? So ye center mein aa gaya. Jaise hame chahiye waise aa gaya. और छोटा कर रहे तो और भी छोटा कर सकते हैं. 6 की वजह में यहाँ पे 4 का यूज करो. इट विल बी मोर स्मॉल एंड इंस्टेड ऑफ सेइंग यूजर नेम जस्ट आई विल से एंटर टू डू दैट्स इट. बाकी लेबल वगैरह यूज करने की कोई जरूरत एंड यू विल से इट जस्ट हैज दैट वेरी प्रॉपरली. फिर यहाँ पे टॉप पे हम एक और एक पैराग्राफ देंगे. सो जस्ट आई विल से दैट सेट दिस डे देयर विल बी वन पैराग्राफ जिसको हम क्लास जो है वो टेक्स्ट सेंटर यूज करेंगे बूटस्ट्रैप. जस्ट आई विल से टू डू एप्लीकेशन. आई विल जस्ट से टू डू एप्लीकेशन. तो यहाँ पे वो आपको टेक्स्ट मिलेगा. लेट्स मेक इट बिट बिगर. यहाँ पे मैं यूज करूंगा फॉन्ट साइज एज 4. जस्ट आई विल से फॉन्ट वेट एज बोल्ड तो बोल्ड हो जाएगा. एंड जस्ट आई विल से टेक्स्ट एज तो यहाँ पे मैं टेक्स्ट एज अ प्राइमरी यूज. Just I will say this will have a padding top it will have padding top that is 3.
you will see the app looks perfect. Okay. The next thing will be to work with a list. तो कौन बता सकता है मुझे कि बूटस्ट्रैप में अगर मुझे जस्ट होल्ड फॉर अ मिनट यस हू कैन टेल मी तो वो कैन टेल मी हम कैसे लिस्ट बना सकते हैं यस बूटस्ट्रैप में लिस्ट कैसे बनती है क्या यूज करते हैं लिस्ट बनाने के यस Yes, anyone? कभी लिस्ट यूज किए बूटस्ट्रैप की नहीं यूज की होगी राइट ओके यस आई एम ऑडिबल मेरी आवाज आ रही है सबको आई एम ऑडिबल यस सर ओके तो यहां पे हम बूटस्ट्रैप की लिस्ट यूज करेंगे सो जस्ट आई विल से बूटस्ट्रैप लिस्ट तो आप अभी यहाँ पे नीचे देख सकते हैं कि एक स्क्रॉल बार है तो बूटस्ट्रैप में ऐसा स्क्रॉल बार का आता है सो योर वॉइस इज क्रैकिंग भी ठीक से आवाज आ रही है आई एम ऑडिबल Yeah, now works. Yes, I'm audible. Yes. तो बूटस्ट्रैप में अगर ऐसे नीचे हॉरिजॉन्टल बार आता है तो उसे कैसे रिमूव कर सकते हैं कौन बताएगा यस कौन बता सकते हैं How to remove this bar? आपका यही पे बूटस्ट्रैप हुआ है या फिर बाहर पे आपने कहीं दूसरी जगह पे बूटस्ट्रैप किया है? I haven't done it, sir. Yes, other candidate. इतने म्यूट क्यों है गाइस आप? Yes, we are total 13. एक भी बात नहीं कर रहा एनी इश्यू सर आपका आवाज इतना क्रैकलिंग हो रहा है मतलब हाफ हाफ सेंटेंस सुन पा रहे हैं हम उसकी वजह से वो पूरा नहीं यार ओके जस्ट गिव मी अ मोमेंट ओके जस्ट होल्ड फॉर यस
Yes, now I'm audible. अभी आवाज ठीक से आ रही है? Yes, sir. Yes, sir. तो अभी मेरा क्वेश्चन ये है कि बूटस्ट्रैप के नीचे मतलब आपके जो पेज है इसके नीचे ये हॉरिजॉन्टल बार दिख रहा है, इसको हम कैसे रिमूव कर सकते हैं बूटस्ट्रैप का यूज करके? कौन बताएगा मुझे क्या लॉजिक है इसके लिए? हाइड कर सकते हैं? नो, इसके लिए एक बहुत ही सिंपल सा लॉजिक है। लॉजिक ये है, ये जो ऐप डॉट जेएस है इसमें यहाँ पे ये दोनों की दोनों कंपोनेंट आप एक सेक्शन में बाइंड कीजिए और उस सेक्शन को एक क्लास दीजिए, कंटेनर फ्लूइड। कभी सुना है इस क्लास का नाम? यस सर। तो ये देने के बाद आपका इश्यू रिजोल्व हो जाता है। देखिए वो क्लियर हो गया इश्यू। ओके, दैट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग फैक्ट, राइट? आप ऐसा सोचिए कि आप एक प्रोजेक्ट पे काम कर रही है और आपके क्लाइंट को आप प्रोजेक्ट दे रहे हो और नीचे ऐसा बार आ रहा है जिससे आपका एप्लीकेशन पूरी तरीके से शेक हो रहा है, तो विल दैट वर्क फॉर योर क्लाइंट? And that's what if the data on the page is on the higher side, like if it is not getting fit in the frame? नहीं, वो हो जाता है ना, जब आप कंटेनर फ्लूइड यूज करते हैं तो हो जाता है। हाँ, उसके बाद मान लेते हैं कि आप एक टेबल डिजाइन कर रहे हैं जिसमें हॉरिजॉन्टल लाइन हो सकती है, टेबल बड़ा है, तो फिर आप उस टेबल को ओवरफ्लो एज अ ऑटो कर सकते हैं। ओके, लेकिन आपका पूरा एप्लीकेशन में हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल बार नहीं होना चाहिए, ये याद रखिए। डेवलपमेंट, जब भी आप डेवलपमेंट करते आप देखोगे कोई भी प्रोजेक्ट है उसमें सिर्फ वर्टिकल स्क्रॉल आपको दिखेगा, हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल ज्यादा करके रहता ही नहीं है, वी डोंट हैव इट। और किसी भी वेबसाइट में बॉटम में हॉरिजॉन्टल रोल कभी नहीं रहता, हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल। ओके, ऑलवेज कीप दिस पॉइंट इन योर माइंड। ओके, तो नाउ लेट्स वर्क विद दैट लिस्ट। अभी लिस्ट के साथ अगर मुझे काम करना है तो हम लिस्ट यूज कर सकते हैं। And in Bootstrap, we have a list operation. See, यहाँ पे हमारे पास list operation. So let's copy this code of list and then I will just paste it over here. So यहाँ पे मैं उसे paste कर दूँगा। और हमें एक चीज़ बताई कि class को हमें किससे change करना है? Class name से। So now if I save this, you will see that we will get the list over here. लेकिन ये list इतनी बड़ी नहीं चाहिए मुझे। I don't want it very huge list. Okay? So what we can do, यहाँ पे मैं एक section create करूँगा, it will have a row, that row will have one more section with a column of 6, and it will also have a class called as a M auto, that is margin auto. और फिर ये दोनों section मैं unordered list के बाद close करता हूँ, and you will see that it just gives us proper way. देखिए प्रॉपरली हमें वो आउटपुट मिल रहा है, बट आई डोंट वॉन्ट अ बैकग्राउंड लाइक दिस, मुझे ऐसा बैकग्राउंड नहीं चाहिए। तो कैसा बैकग्राउंड चाहिए हमें? यू वॉन्ट अ बैकग्राउंड लाइक अ बीजी, जस्ट आई विल से बीजी, लाइक आई विल जस्ट से बॉडी सेकेंडरी, लेट्स चेक इट आउट हाउ इट लुक्स लाइक। यहाँ पे नहीं देंगे, आइटम पे देंगे। Yeah, and it looks perfect. It really looks perfect. And just I will say BG body. Turn it. Let's try this one. तो देखिए एक थोड़ा सा light reddish color में. Okay? तो जो task complete हो गई उसे मुझे body ternary देना है. और जिसकी task complete नहीं उसे मुझे secondary देना है. Plus हम क्या करेंगे? हर एक जो checkbox है इसके सामने मैं एक इनपुट यूज करूंगा एज अ चेक बॉक्स। ओके, जहां से ये टिक हो जाएगा। एंड जस्ट आई विल यूज लाइक दिस विल बी अ स्पैन, आई विल जस्ट यूज अ स्पैन एलिमेंट। ओके, एंड व्हाट वी वांट,
we want that, just I will say a class margin start as two. तो एक स्टार्टिंग में मार्जिन आए. वन मोर थिंग इज दैट कि मान लेते कि अगर कोई चेकबॉक्स बाई डिफॉल्ट अगर चेक्ड है, जैसे टास्क कंप्लीट हो गई तो बाई डिफॉल्ट चेक्ड रहेगा और वो डिसेबल भी रहेगा, बिकॉज एक बार आपने टास्क कंप्लीट की तो वो कुछ इस तरीके से दिखेगा. एंड ऑल्सो आई जस्ट वॉन्ट दैट कि ये टास्क कंप्लीट हो गई, सो आई विल जस्ट से टेक्स्ट डेकोरेशन लाइन. It will have that line through. इसका मतलब ये task complete हो गई. Okay? Simple and sober. So now, कुछ इस तरीके से हमारी task रहेगी. Everyone is clear with the UI that कैसे हमारा UI दिखेगा? Yes, guys. Yes. Yes, sir. So this is going to be our application. ये हमारा application रहेगा. Okay? Yes. So now the question is that कि यहाँ पे ये जो application है, now I will create a chart. Okay? तो यहाँ पे मैं Miro का use करूँगा. Just I will use a Miro for the support. Okay, that is a, it's a dashboard. So मैं ये dashboard यहाँ पे use करूँगा. And let me create a frame over here. यहाँ पे मैं एक frame create करता हूँ. And the frame name will be it will be a single source of truth. अभी यहाँ पे हम एक सिंगल सोर्स ऑफ ट्रूथ ये कंसेप्ट सीखेंगे. तो क्या होता है सिंगल सोर्स ऑफ ट्रूथ, कोई बता सकता है मुझे? कभी सुना है? ओके, सो नाउ आई विल आस्क यू कपल ऑफ क्वेश्चंस. चलिए हम हमारे प्रोजेक्ट को पहले क्रिएट करते हैं. तो करंटली आप देख सकते हैं कि हमारे पास यहाँ पे app.js है. app.js में कितने कॉम्पोनेंट है? दो. एक है इनपुट टू डू का और दूसरा है लिस्ट. तो मुझे एक बात बताइए गाइस, हम डेटा इनपुट कौन से कंपोनेंट में देने वाले हैं? इनपुट कंपोनेंट में. और लिस्ट कहां पे प्रिंट होगी? लिस्ट कहां पे प्रिंट होगी? तो मान लेते हैं कि यहां पे हम कोड क्रिएट कर रहे हैं. वी आर राइटिंग अ कोड फॉर सेविंग अ लिस्ट. ओके, एंड हियर वी आर राइटिंग अ कोड फॉर प्रिंटिंग द लिस्ट. अभी मुझे एक बात बताइए, जो भी लिस्ट है सेव करने का लॉजिक इनपुट में, यहां पे प्रिंट करने का लॉजिक लिस्ट में, लेकिन ऐसा होगा क्या कि ये डायरेक्टली ये जो कोड है ये हम डायरेक्टली शेयर कर सकते हैं क्या चाइल्ड को? इज इट इज पॉसिबल टू शेयर द डेटा डायरेक्टली टू द चाइल्ड? सॉरी, सिबलिंग, नॉट अ चाइल्ड, सिबलिंग को. मतलब मैं सिबलिंग को डेटा ट्रांसफर कर सकता हूँ क्या डायरेक्टली? इनपुट से हम डायरेक्टली डेटा लिस्ट को पास कर सकते हैं क्या? What might be your opinion? Yes or no? आपका opinion क्या है? Input को क्या हम directly data pass कर सकते हैं? Sorry? Yes, possible or impossible? मैं directly बोल रहा हूँ. अगर possible है तो reason दीजिए. अगर not possible है तो भी reason बताइए. पॉसिबल है, इम्पॉसिबल है? ट्राई टू स्पीक. यस अभिषेक,
Vishal, Gautam. Yes, Meenakshi. Yes, Rushikesh. So I think it should be possible. Okay. So let's say that कि ये list input box में है. तो अभी ये मुझे बताइए कि data कैसे pass करेंगे आप list में. Using the props. लेकिन हमने एक ही concept पढ़ा है. Props कहाँ से कहाँ data pass करते हैं? Parent to child. ये तो sibling है ना. फिर sibling को वो कैसे data share करेगा? It is impossible to do. Yes or no? It is not possible. वो पॉसिबल ही नहीं. ओके हाँ एक चीज कर सकते हैं फिर आप. आपको ये दोनों कोड ये जो लॉजिक है इस सारे के सारे लॉजिक कहाँ पे पास करने पड़ेंगे? app.js. लेकिन ये गलत पार्ट है. दिस इज द रॉन्ग वे. बिकॉज जब आप सारा कोड ऐप पे ही डालोगे ओके इट विल नॉट वर्क. ओके so what's the way to share the data then? Yes. So if you want to share the data, you need to apply a logic of single source of truth. आपको logic single source of truth होना चाहिए. Single source of truth मतलब क्या? आपका data centralized होना चाहिए. Your data must be centralized. जैसे मान लेते हैं कि एक like let's take an example. Okay, like Vishal have given me 20,000 rupees. Okay. And in Vishal's account, there is like say 50,000 rupees there. So उन्होंने मुझे 20,000 rupees phone pe se diye. अगर वही account उन्होंने Google Pay से check किया तो उनको कितने rupees दिखेंगे? 50,000 और 30,000 in his account. 50 दिखेंगे. कैसे 50 दिखेंगे? Google Pay phone pe se उन्होंने मुझे 20,000 rupees दिए. और वही वो आई डिडंट गेट द क्वेश्चन. रिपीट द क्वेश्चन. ये क्वेश्चन बहुत ही सिंपल है. मान लेते हैं कि आपका एक ही अकाउंट है एक ही बैंक और वो दो ऐप को कनेक्टेड है. अगर आपने फोन पे से अगर किसको पैसे ट्रांसफर किया और गूगल पे में जाके अगर अकाउंट चेक किया तो अमाउंट कितना दिखेगा? डिडक्ट हुआ अमाउंट दिखेगा, डिडक्टेड अपडेटेड या फिर पुराना ही दिखेगा? अपडेटेड मतलब जितना डिडक्ट हुआ वो कट माइनस होकर दिखेगा. एग्जैक्टली इसे कहते हैं सिंगल सोर्स ऑफ ट्रूथ. क्या कहते हैं इसे? सिंगल सोर्स ऑफ ट्रूथ. आपका डेटा सेंट्रलाइज है. आपका जो बैंक का अकाउंट है वो सेंट्रलाइज है. तो आपके पास अगर 10 भी अकाउंट हो अलग अलग कंपनियों के जिनके साथ आपने यूपीआई कनेक्टेड किया है, आप कितने भी ट्रांजेक्शन करो वो एक ही अकाउंट में जाते हैं. उसी तरीके से रिएक्ट में जब हम प्रोजेक्ट करते हैं तो आपका जो प्रोजेक्ट है वो सिंगल सोर्स ऑफ ट्रूथ में होना चाहिए. ओके तो सिंगल सोर्स ऑफ ट्रूथ को अचीव करने के दो तरीके होते हैं. पहला तरीका होता है कॉन्टेक्स्ट एपीआई. सो टू अचीव अ सिंगल सोर्स ऑफ ट्रूथ वी हैव अ कॉन्टेक्स्ट एपीआई. एंड एनीवन कैन टेल मी द सेकंड वन टू अचीव द सिंगल सोर्स ऑफ ट्रूथ वेयर द डेटा विल बी सेंट्रलाइज? आपके कोर्स में वो टॉपिक है रिडक्स. एग्जैक्टली रिडक्स. वेरी गुड. कौन सा टॉपिक है? रिडक्स. तो ये दो अलग अलग तरीके. हम ये जो एप्लीकेशन बनाएंगे टूडू ऐप, यहाँ पे हम रिडक्स का यूज करें, कॉन्टेक्स्ट एपीआई का यूज करेंगे. लेकिन जब हम फ्लिपकार्ट का क्लोन बनाएंगे टूडू विद रिडक्स. ओके तो इससे क्या होगा? आपको एक बहुत ही आसानी होगी चीजें समझने में. एंड यू कैन जस्ट सिंपली डू द स्टफ. प्रोबेबली यू कैन जस्ट डू द. But before that, we will take a small break. Okay, हम एक 10 मिनट का ब्रेक लेंगे और फिर रिज्यूम करेंगे. Then we will start with the context API and we will try to understand that how context API works. Okay, so let's have a pause only for 10 minutes.
Okay, fine. So let's resume it back. Yeah. So now we will we will just take that functional analytical part. So फिर कैसे हम काम कर सकते हैं कॉन्टेक्स्ट एपीआई पे? Yes, I'm audible. मेरी स्क्रीन दिख रही है सबको? Yes, guys. Yes, sir. Yes, sir. Okay. तो यहाँ पे हम एक सेपरेट कॉन्टेक्स्ट क्रिएट करें. Okay, we will create a context over here. और ये जो कॉन्टेक्स्ट रहेगा, इसे हम हमारा जो पूरा रिएक्ट का प्रोजेक्ट है, मतलब ये हमारा रिएक्ट का एक्चुअल ऐप है, तो इसके अंदर इंटीग्रेट करेंगे. तो ऐप की जो एंट्री फाइल होती है वो कौन सी होती है? index.js. तो index.js में ये कॉन्टेक्स्ट हम अटैच कर देते हैं. इससे होता क्या है, अगर मान लेते हैं कि आपको डेटा सेव करना है तो आप डायरेक्टली कॉन्टेक्स्ट में वो डेटा सेव कर. मान लेते हैं कि आपको डेटा रीड करना है तो वो डेटा डायरेक्टली आप लिस्ट में से रीड कर सकते हैं. तो यहाँ पे आपके कंपोनेंट की कोई भी डिपेंडेंसी का सिनेरियो नहीं रहता है. ओके, योर कंपोनेंट डजंट हैव एनी डिपेंडेंसी का लॉजिक. तो वी एक्चुअली अटैच, ओके, दिस और यू कैन जस्ट से वी बाइंड दिस कॉन्टेक्स्ट टू index.js. और उससे क्या होता है, आपका पूरा की पूरा जो प्रोजेक्ट है उसमें जैसे कि यू कैन जस्ट सेव द रिकॉर्ड. सेव टू, और यहाँ पे जैसे कि मुझे प्रिंट करना है उस तरह से टू डू लिस्ट, तो ये दोनों के दोनों यहाँ पे रहेंगे. ओके, एंड एवरीथिंग विल बी अटैच टू द कॉन्टेक्स्ट एपीआई. कंसेप्ट समझ में आ रहा है, हाउ द सिंगल सोर्स ट्रूथ विल बी. तो आपका डेटा सेंट्रलाइज रहेगा और यहाँ पे प्रॉप स्टीलिंग का कंसेप्ट नहीं आएगा. क्यों? बिकॉज वी विल नॉट हैव एनी प्रॉप्स ओवर हियर. समझ में आ रहा है सबको? एवरीवन इज क्लियर विद दिस? इज इट ट्री काइंड ऑफ स्ट्रक्चर? कैन वी कंसीडर दैट? या इज इट अ ट्री काइंड ऑफ स्ट्रक्चर? नो, नो, आप ट्री नहीं कह सकते इसे. यू विल नॉट एबल टू सी इट एज अ ट्री बिकॉज एक से ज्यादा कॉन्टेक्स्ट भी होते हैं. आप एक से ज्यादा कॉन्टेक्स्ट होते तो आप अलग वे से इसे इंटीग्रेट करते, तो ये ट्री जैसा स्ट्रक्चर नहीं रहेगा. ओके, इट विल नॉट बी अ ट्री स्ट्रक्चर. हाँ, आपको अगर ट्री स्ट्रक्चर चाहिए तो मैं कुछ आपको एक स्ट्रक्चर सीधा दिखा सकता हूँ ये कैसे रहेगा. तो जैसे कि आपका ऐप डॉट जेएस जो है वो यहाँ पे एज अ चाइल्ड कॉम्पोनेंट है, तो मैं एरो नहीं यूज करूंगा, जस्ट आई विल यूज द अटैचमेंट ओवर हियर लाइक दिस. और ये जो है लिस्ट भी है, ये भी आपका एक चाइल्ड कॉम्पोनेंट है. एंड लेट्स ब्रिंग दिस अ बिट बॉटम. ओके, तो कुछ इस तरीके से मैं इसे थोड़ा सा ऊपर लेके जाऊंगा. या तो हमारा कॉन्टेक्स्ट यहाँ पे रहेगा और ये जो index.js है ये app.js के ऊपर रहेगी. तो योर index.js में फिर फ्लो ऑफ द प्रोग्राम समझ में नहीं आएगा ना, ये वाले स्ट्रक्चर. नहीं, समझ में आ जाएगा आपको. एक बार मैं आपको फ्लो दिखा देता हूँ, डोंट वरी. तो आप जो कॉन्टेक्स्ट होता है वो एक्चुअली बाइंड करते हो यहाँ पे. यू विल बाइंड योर कॉन्टेक्स्ट ओवर हियर. ओके, आप आपके कॉन्टेक्स्ट को यहाँ पे बाइंड करते हैं. तो इससे होता क्या है, आपका app.js जो है वो index.js आपके app.js को कनेक्टेड रहेगा. app.js के चाइल्ड कौन से? लिस्ट और इनपुट. और जब हम कॉन्टेक्स्ट एपीआई को यूज करते हैं उसे हम बाइंड कर देते हैं इंडेक्स के साथ. तो जब हम इंडेक्स के साथ इसको बाइंड करते हैं ये पूरे की पूरे कंपोनेंट में शेयर हो,
ये पूरी की पूरी शेयर हो जाता है. ओके मतलब उसका डेटा शेयरेबल होता है. अभी तो ये शेयरेबल होने के कारण आप उसको सेव कर सकते हैं. यू कैन जस्ट डू दिस स्टफ लाइक दिस और कुछ इस तरीके से आपका लॉजिक इंप्लीमेंट हो जाता है. ओके तो ये ट्री स्ट्रक्चर नहीं होता. एक ऐसा समझिए कि आप एक प्रोजेक्ट बना रहे हैं और पूछे जैसे कि मान लेते कि ये प्रोजेक्ट एक लाइक से इट्स लाइक अ कैडबरी. तो कैडबरी के ऊपर जो रैपर होता है इट्स लाइक इट विल बी अ कॉन्टेक्स्ट. ओके एंड देन यू कैन जस्ट एक्सेस दोज डेटा बाय यूजिंग सम स्पेसिफिक लॉजिक इन द कॉन्टेक्स्ट. जब हम प्रोग्रामेटिकली करेंगे वो और सिंपल हो जाएगा समझने के लिए. ओके यस और किसी के पास कोई क्वेश्चन है? Any more question? Any query? So can we say here that the input and the list are the cross components to each other? हाँ ये cross नहीं हम sibling कह सकते हैं. Okay. Cross component ना कहते हम sibling कह सकते हैं. App.js के sibling है ना ये. Okay. Okay. ये कॉन्टेक्स्ट जो है ये सिर्फ हम डेटा शेयरिंग के लिए मैं अजम्पशन आपको दिखा रहा हूँ. जैसे कि आपने बटन पे क्लिक किया और आप टू डू को सेव कर रहे हैं तो वो कॉन्टेक्स्ट के अंदर सेव होगा. ओके जैसे आप यहाँ पे ये कंपोनेंट प्रिंट करोगे इट विल जस्ट वर्क अकॉर्डिंग टू दैट. दैट इज द सिनेरियो. ओके या इज दैट क्लियर? यस सर. ओके okay fine. So now the question comes kaise hum ise implement karenge programmatically. So agar mujhe programmatically agar ise implement karna hai to sabse pehle aapko context create karna padega. To yahan pe humne component likha hai uske upar matlab src source ke andar main yahan pe context karke ek folder create karu aur hamara kaun sa context hai ye to do. To main yahan pe likhunga to do dot context dot js. Okay, I will just use this name. तो ये मैं सेपरेट कॉन्टेक्स्ट फाइल क्रिएट करूंगा. इस कॉन्टेक्स्ट फाइल में तीन पार्ट रहे. यू विल क्रिएट अ कॉन्टेक्स्ट. ओके देन वी विल क्रिएट अ कस्टम हुक. शेयर द 5 बजे तक होगा ना? सॉरी लेक्चर 5 बजे तक होगा ना? नहीं 4:30 4:30 बजे तक है. ओके आपको 5 बजे तक चाहिए? नहीं. ओके हेलो आपको 5 बजे तक चाहिए? नो सर. हेलो हेलो 5 बजे तक चाहिए आपको? नो. ओके ना अगर चाहिए तो मैं ले सकता हूँ. ओके आई डोंट हैव अ प्रॉब्लम. ओके इफ यू वांट इट टिल 5 PM आई कैन टेक इट. नो प्रॉब्लम. ओके तो कितने बजे तक लेने लेक्चर? 4:30 या 5 आप बताइए. आप मैंने 2 घंटे का टाइम दिया था. अगर आपको 2.5 घंटे चाहिए तो मैं 2.5 घंटे भी सिखा सकता हूँ. यस हेलो 4:30 बजे तक लेना है या 5 बजे तक लेना है? 4:30 ओके ठीक. ओके सो कॉन्टेक्स्ट एपीआई में तीन पार्ट होते हैं. पहला पार्ट होता है हम कॉन्टेक्स्ट क्रिएट करते हैं. सेकंड पार्ट होता है हम कॉन्टेक्स्ट एपीआई का कस्टम हुक क्रिएट करते हैं. ओके और थर्ड पार्ट होता है हम एक वी क्रिएट अ प्रोवाइडर. ओके अब ये तीनों चीजें क्यों यूज होती है पहले वो समझ लेते हैं. प्रोवाइडर रहेगा
Provider is basically used to make a attachment of code, attachment of resource. And it will have a logic. Okay, usme logic rahega. It will have a logic. Custom hook will use to share or is used to consume the data. Consume the context. And a create context is used to create a context. A context instance. तो हम एक कॉन्टेक्स्ट का इंस्टेंस क्रिएट कर सकते हैं तो क्रिएट कॉन्टेक्स्ट इज यूज्ड टू क्रिएट अ कॉन्टेक्स्ट इंस्टेंस क्रिएट प्रोवाइडर इज यूज्ड टू मेक अटैचमेंट ऑफ रिसोर्स एंड इट विल हैव अ लॉजिक ओके टू अटैच द रिसोर्स टू इंडेक्स फाइल एंड कस्टम हुक इज यूज्ड टू कंज्यूम द कॉन्टेक्स्ट So let's move towards it. So first हम context create करेंगे. So to create context उसका एक rule है. Context हमेशा capital letters से start होना चाहिए. So I will just say let. हम to do को use करेंगे. So I will just say to do context. आप उसपे कोई भी नाम दे सकते हैं. And then I will use create context, which is the inbuilt method of यहाँ पे हम एम्प्टी ब्रैकेट दे एम्प्टी कर ली ब्रैकेट बिकॉज बाय डिफॉल्ट कॉन्टेक्स्ट में कुछ भी नहीं रहेगा कॉन्टेक्स्ट विल हैव नथिंग बाय डिफॉल्ट द नेक्स्ट विल बी आई विल जस्ट से देयर विल बी अ फंक्शन सॉरी देयर विल बी अ कॉन्स्ट एंड ये जो क्रिएट कॉन्टेक्स्ट है मुझे इसका प्रोवाइडर क्रिएट करना है सो जस्ट आई विल से क्रिएट कॉन्टेक्स्ट प्रोवाइडर इट विल बी एन फंक्शन ओके और ये कंपोनेंट ही रहेगा इट विल बी अ कंपोनेंट एंड द लास्ट विल बी अ हुक व्हिच इज यूज्ड टू शेयर द रिसोर्स यहां पे मैं यूज करूंगा कॉन्स्ट लाइक आई विल जस्ट से टू डू तो यहां पे हम हुक यूज करेंगे तो हमने एक कंसेप्ट देखा था कि जब हम कोई भी हुक यूज करते हैं तो उसके स्टार्टिंग में कौन सा वर्ड होता है गाइस अ फिक्स्ड वर्ड यूज जैसे कि यहाँ पे मुझे टू डू कॉन्टेक्स्ट को यूज करना है जस्ट आई विल से यूज टू डू कॉन्टेक्स्ट एंड दिस विल बी अ फंक्शन ओनली बट इट विल रिटर्न अ कॉन्टेक्स्ट बिकॉज मुझे ये कंज्यूम करना है बाकी कंपोनेंट में यहाँ पे मैं यूज करूंगा यूज कॉन्टेक्स्ट दिस इज द हुक व्हिच इज इनबिल्ट इन रिएक्ट देन आई विल बाइंड अवर कॉन्टेक्स्ट दैट इज टू डू कॉन्टेक्स्ट ओके तो हमने एक कॉन्टेक्स्ट क्रिएट किया बाय डिफॉल्ट वो एम्प्टी फिर हमने एक प्रोवाइडर क्रिएट किया और फिर हमने एक कस्टम हुक क्रिएट किया ओके यहां तक कोई क्वेश्चन कोई क्वेरी किसी के पास Yes, यहाँ तक कोई क्वेश्चन कोई क्वेरी किसी को No, sir. Okay. तो चलिए अभी कॉन्टेक्स्ट पे काम करते हैं
So I will work with the context now. तो सबसे पहले हम ये जो कॉन्टेक्स्ट है यहाँ पे इसे रिटर्न करके ना वो मैंने एक कहा था आपको इट मेक्स द अटैचमेंट ऑफ रिसोर्स टू द इंडेक्स डॉट जेएस एंड इट्स लॉजिक. तो ये रिसोर्स अटैच करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, वी विल राइट सम लॉजिक ओवर हियर. तो सबसे पहले मैं यहाँ पे लाइक जस्ट आई विल यूज अ वेरी सिंपल लॉजिक. जैसे मान लेते हैं कि मुझे ये जो बटन है इस पे क्लिक करना है, सो जस्ट आई विल से ऑन क्लिक. और यहाँ पे हम सेव टू डू आइटम ऐसा हम एक मेथड लिखेंगे. तो देखिए ये मेथड जो है ये यहाँ पे नहीं लिखते हैं, तो ये हम कॉन्टेक्स्ट के अंदर लिखेंगे. अभी लिखेंगे ये हम कॉन्टेक्स्ट के अंदर लिखेंगे. ओके वी विल राइट अंडर द कॉन्टेक्स्ट ओवर हियर. तो चलिए उस कॉन्टेक्स्ट पे लिखते हैं वो. Write this one. So just I will copy this one and just I will write it inside the component. जैसे मैं यहाँ पे लिखूँगा late on click. I will use console.log click. Okay, fine. So now the next will be यहाँ पे हम वो method लिखेंगे. अभी मुझे एक बात बताइए, ये method हम कहाँ पे use कर रहे हैं guys? कौन से component में use कर रहे हैं ये method? ये जो operation है click वाला कौन से component के अंदर है? Yes. To do input. Yes. To do input के अंदर. It is under the to do input. तो ये जो है मुझे context से share करना है to do input में. तो share करने के लिए हम यहाँ पे ये जो particular element है इसको यहाँ पे हम लिखेंगे. We will use a provider. तो हम कौन सा हमारे कॉन्टेक्स्ट का नाम क्या है? लाइन नंबर 4 पे मैंने नाम लिखा है कॉन्टेक्स्ट का. क्या नाम है कॉन्टेक्स्ट का? यस टू डू कॉन्टेक्स्ट. टू डू कॉन्टेक्स्ट. तो हमें टू डू कॉन्टेक्स्ट डॉट प्रोवाइडर नाम का एक कंपोनेंट लिखना पड़ेगा. देखिए जो भी आप नाम दोगे वही नाम आप यहाँ पे लिखोगे, टू डू कॉन्टेक्स्ट डॉट प्रोवाइडर. ओके टू डू डॉट प्रोवाइडर. और फिर हम ये जो लॉजिक है इसको कहूंगा मैं एक्सपोर्ट. तो हम इसे एक्सपोर्ट करेंगे. अभी देखिए मैं कॉन्स्ट यूज कर रहा हूं तो डिफॉल्ट ये वर्ड यूज नहीं करूंगा, जस्ट अभी से एक्सपोर्ट. और फिर फिर इंडेक्स डॉट जेएस में जाके मैंने बोला था आपको एक चार्ट अगर आपको याद है तो देखिए ये कॉन्टेक्स्ट हम किसको बाइंड करेंगे, index.js को बाइंड करेंगे. तो index.js में जाके मैं यहाँ पे app.js के सराउंडिंग में उस कॉन्टेक्स्ट को लिखूंगा. नाउ टेल मी गाइस व्हाट इज द रिलेशनशिप ऑफ टू डू कॉन्टेक्स्ट प्रोवाइडर एंड app कंपोनेंट. क्या रिलेशनशिप है अभी उन दोनों में? उसको हमने app.js के अंदर बाइंड किया. सो अभी ये स्पेसिफिकली
ये जो कॉन्टेक्स्ट प्रोवाइडर है ये क्या हो जाएगा ऐप डॉट जेएस का पेरेंट पेरेंट और ये क्या है उसका ऐप डॉट जेएस चिल्ड्रन यस चाइल्ड आप उसे चाइल्ड या फिर चिल्ड्रन कह सकते हैं तो ये जो ऐप डॉट जेएस जो है इसे हमें इस प्रोवाइडर के अंदर रेंडर करना पड़ता है तो आपको एक चीज पता है कि हम प्रॉप्स का यूज करते हैं तो प्रॉप्स में एक स्पेशल प्रॉपर्टी होती है जिसके कहते हैं प्रॉप्स डॉट चिल्ड्रन तो ये प्रोवाइडर के अंदर हम उसे अटैच कर देते हैं प्रॉप्स डॉट चिल्ड्रन दैट्स इट ओके जस्ट वी नीड टू यूज दिस वन ओवर एंड नाउ वी कैन शेयर दिस सेव टू डू आइटम ओके इन एंटायर प्रोजेक्ट नाउ कहीं पे भी हम उसे शेयर कर सकते हैं बट इफ यू वांट टू शेयर इट यू नीड टू क्रिएट एन ऑब्जेक्ट तो हम एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे जिससे मैं कहूंगा लाइक से शेयर लाइक आई विल जस्ट से लेट शेयर वैल्यूज और हम एक ऑब्जेक्ट देंगे जिस ऑब्जेक्ट में मैं इसका नाम लिखूंगा ओके और ये जो प्रोवाइडर है इसकी एक स्पेसिफिक प्रॉपर्टी थी जिसे कहते हैं वैल्यूज और वैल्यू के अंदर हम वो शेयर वैल्यू पास कर देंगे ओके हम उसे पास कर देंगे एंड नाउ द मैजिकल थिंग विल बी देखिए ये लिखना कंपल्सरी है द मैजिकल थिंग विल बी नाउ वी कैन यूज दिस save to do item in our input data. So now question is that कि मुझे अगर input data के अंदर अगर इसको consume करना है तो हमें क्या use करना पड़ेगा So to consume the context we need to use this hook that is use context. So मैं यहाँ पे इसे भी export. Okay and then I will just say that this will be okay and now I will just say that this will be a context and in input type just I will call it that context I will run it and just I will say it will give me an object because dekhiye yahan pe hum kya pass kar rahe hai guys props yahan pe hum kya pass kar rahe hai values ke andar yes is value ko kya assign kiya humne अरे या ऑब्जेक्ट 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 है राइट हमने इसको यहाँ पे शेयर किया तो इसको अगर मुझे यूज करना है इफ आई वांट टू यूज इट आई जस्ट नीड टू यूज कॉन्टेक्स्ट दिस इज यूज टू कंज्यूम द कॉन्टेक्स्ट बिकॉज आपने कॉन्टेक्स्ट एडिटर यहाँ पे लिखी है ओके तो मुझे अगर इसको शेयर करना है आई जस्ट नीड टू यूज टू डू कॉन्टेक्स्ट और फिर मैं इसे यूज करूंगा Yeah, so now we will have that button with us. Yeah, so now So if I refresh the page, so now if I refresh the page, yeah. So yahan pe inspect ke andar hum ye check kar sakte hain. And see it's working. मतलब हमारा context API काम कर रहा है
यस, यहाँ तक कोई क्वेश्चन कोई क्वेरी किसी के पास? नो सर. ओके दैट्स परफेक्ट. सो कैन यू ट्राई दिस वन नाउ? कॉन्टेक्स्ट एपीआई का इंटीग्रेशन करके देखते हैं आप. Yeah, so can you just try this one, implement the tourist. Yes, can you try this one? Yes sir. Okay, fine. So just try it right now.